बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ रबड़ी फ़ालूदा की रेसिपी शेयर करूंगी। बहुत ही आसान और क्विक रेसिपी है, बिल्कुल बाज़ार जैसा टेस्ट आएगा। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्लेम ऑन कर लें और एक पैन ले लें। इसमें 1 लीटर दूध डालेंगे और साथ 1 गिलास पानी ऐड कर दें। इसको मिक्स करके हाई फ्लेम कर दें और दूध को उबाल आने देंगे। ढक्कन लगा देंगे ताकि जल्दी उबाल आ जाए। दूध में उबाल आ गया है। दूध में चम्मच हिलाकर इसमें रबड़ी फ़ालूदा का पैकेट डाल दें। इसको साथ साथ हिलाते रहें। फ्लेम मीडियम कर दें और इसको 20 मिनट तक पकने देंगे। साथ साथ हिलाते रहेंगे कि हमारा फ़ालूदा की सेवइयाँ नीचे ना लगें। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और आने वाली नई वीडियोस पर वक्त देखने के लिए बेल के बटन को प्रेस कर दें। इसमें शुगर पहले से मौजूद होती है और ड्राई फ्रूट भी होते हैं। अगर आप चाहते हैं तो इसमें और ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। इसको साथ साथ हिलाते रहेंगे। फ़ालूदा को पकते हुए 20 मिनट हो गए हैं। ये गाढ़ा हो गया है। फ्लेम ऑफ कर दें और इसको ठंडा होने देंगे। हमारा रबड़ी फ़ालूदा तैयार है। इसको किसी भी गिलास में डालकर ऊपर ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। आप चाहते हैं तो इसमें कुल्फ़ा आइसक्रीम और जेली भी गार्निशिंग कर सकते हैं। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो मुकम्मल देखने का शुक्रिया। खुदा हाफिज़।